केरल में भारी बारिश और भूस्खलन के चलते मरने वालों की संख्या बढ़कर 26 हो गई है, जिसके बाद राज्य के 22 बांध खोल दिए गए हैं। लगातार बारिश के चलते शुक्रवार की सुबह इडुक्की जलाशय के 5 में से 2 और फाटक खोल दिए गए हैं। इसके पहले केरल के अलग अलग हिस्सों में गुरुवार तड़के भारी बारिश और भूस्खलन के चलते कम से कम 22 लोगों की मौत हो गई। मरने वालों में इडुक्की जिले के 11, मलप्पुरम जिले के 5, वायनाड के 3, कन्नूर के 2 और कोझिकोड के 1 व्यक्ति शामिल हैं। ये जानकारी केंद्र गृह मंत्रालय ने दी। गृह मंत्रालय के प्रवक्ता के अनुसार राहत एवं बचाव अभियान में मदद के लिए राष्ट्रीय आपदा मोचन बल एनडीआरएफ की 4 टीमें चेन्नई से केरल के लिए रवाना की गई है। प्रत्येक टीम में 45 कर्मी हैं। केंद्र सरकार की अंतर मंत्रालयी केंद्रीय दल ने भी केरल में प्रभावित इलाकों का दौरा किया, जबकि बेंगलुरु से सेना को बारिश से प्रभावित इलाकों में भेजा गया। इस बीच मुख्यमंत्री पिनरई विजयन ने आपात बैठक बुलाई और राज्य में बचाव अभियान से संबंधित निर्देश दिए। केरल राज्य आपात अभियान केंद्र के अनुसार इडुक्की के अडिमाली शहर में एक ही परिवार के 5 लोगों की मौत हो गई। यह पुलिस और स्थानीय लोगों ने मलबे से 2 लोगों को जिंदा बाहर निकाला। पेरियार नदी में जलस्तर खतरे के निशान के ऊपर पहुंच गया है। इसके चलते इदमलयार बांध के 4 फाटकों को गुरुवार सुबह खोलना पड़ा। एर्नाकुलम जिला प्रशासन के अधिकारियों ने बताया कि पानी छोड़ने से इन क्षेत्रों में परेशानी की आशंका को देखते हुए चेनी कमकारा और केम्बनाद गांव में राहत शिविर खोले गए हैं। अधिकारियों के मुताबिक जलाशय में जलस्तर 168.20 मीटर चले जाने के बाद इदमलयार बांध पर बुधवार को रेड अलर्ट जारी किया गया था। कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा लिमिटेड CIAL ने पेरियार नदी में बड़े जलस्तर को देखते हुए परिचालन रोक दिया है। CIAL नदी के निकट स्थित है। हालांकि 2 घंटे बाद एयरपोर्ट पर हवाई सेवा दोबारा बहाल कर दी गई। बारिश के कारण कई ट्रेनें प्रभावित हुई। कई जगह ट्रैक क्षतिग्रस्त होने से कुछ रूट पर ट्रेनें रद्द कर दी गई हैं। राज्य में बारिश के चलते जनजीवन बुरी तरह प्रभावित हुआ। गुरुवार को इडुक्की, कोल्लम और कुछ अन्य जिलों में एहतियात के तौर पर शैक्षिक संस्थानों में छुट्टी कर दी गई। For more information, log on to www.clips.in.